तो है गाइस, मैं यहाँ दो मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ, तो देख सकते हो दोनों मोबाइल का कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हो गाइस। ये रहा रेडमी वाला कैमरा का वीडियो और ये रहा रियलमी वाला डिफरेंट। कौन सा कैमरा अच्छा है जो भी कैमरा अच्छा है उसी कैमरे से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है।